जय जगन्नाथ। आज 10 जुलाई बुधवार। चलतु आज सकाळर 10टी बड़ खबर उपरे नजर पकाइबा, किंतु ता पूर्वरु आपनकु अनुरोध वीडियो को गोटे लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करनेबे एवं ता सहित आपण आम वीडियो को केउ जिल्ला रु देखुचंती कमेंट माध्यम रे हमकु निश्चय जणाइबे। खबर नंबर 1, प्रधानमंत्री को बड़ घोषणा। तृतीय पाली रे मिलिबो 3 कोटी घर। रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को निमंत्रण रे प्रधानमंत्री मोदी मस्को गस्तरे जाइछंती। प्रधानमंत्री मोदी रुषिया रे प्रवासी भारतीय को उद्बोधन देई कहिसंती, तृतीय पाली रे आमे 3टी बड़ काम करिवो। भारत को विश्व रे तृतीय अर्थशक्ति देश करबा को पड़िबो। सेही परि 3 कोटी घर और 3 कोटी महिला को लक्षपति दीदी मध्य करा जिवो बोली प्रधानमंत्री मोदी घोषणा करिसंती। खबर नंबर 2, 11 रु पुणी बढ़िबो वर्षा। 24 घंटा पाई 5 जिला को येलो वार्निंग। राज्य रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय रहिछि। एहा सह पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर रे संलग्न दक्षिण आंध्र प्रदेश उपरे घूर्णिबलय सक्रिय रहिछि। एहा प्रभाव रे 11 तारिख रु राज्य रे पुणी सामान्य वर्षार परिमाण बढ़िबो, किंतु सेपटे आगामी 5 दिन जाए राज्यर अधिकांश अंचल रे हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा नेई पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर पाणीपाग केंद्र। एही समय मध्य रे मत्स्यजीवी मानकु समुद्र भीतर को जिबाकु बारण करा जाइछि। सेपटे प्रबल वर्षा नेई आगामी 24 घंटा पर्यंत 5 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। खबर नंबर 3, आज बसिबो द्वितीय कैबिनेट बैठक। गुरुत्वपूर्ण प्रसंग रे हेबो आलोचना। आज राज्य रे बसिबाकु जाउछि नवगठित बीजेपी सरकारक द्वितीय कैबिनेट बैठक। एही बैठक रे एकाधिक गुरुत्वपूर्ण प्रसंग रे आलोचना करा जिवो। मुख्यमंत्री मोहन माझीक अध्यक्षता रे दिन 11:30 रे अनुष्ठित हेबो एही कैबिनेट बैठक। सूचना योग्य जे गत जून 12 तारिख रे मोहन सरकार शपथ ग्रहण दिन ही प्रथम कैबिनेट बैठक अनुष्ठित होइतिला। 22 रु बजट अधिवेशन थिबारु मोहन सरकार निजर 100 दिनिया कार्यखसड़ा उपरे गुरुत्व देउतिबा बेले बैठक रे आउ किछि गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति निया जाई पारे बोली जणा पड़िछे। खबर नंबर 4, जुलाई 14 तारिख रे खोलिबो रत्न भंडार। सूचना देले जस्टिस विश्वनाथ रथ। जुलाई 14 तारिख रे खोलिबो रत्न भंडार। ए नै सूचना देइचंती रत्न भंडार तदारक कमिटी अध्यक्ष जस्टिस विश्वनाथ रथ। से आहुरी कहिचंती सरकारंकु निष्पत्ति नै जणाई दिया जाइछे। विवरणी मैनेजमेंट कमिटी को दिया जिवो। एहा परे मैनेजमेंट कमिटी सरकारंक पाखकु जिवो। सरकारंक निर्देश आसिले रत्न भंडार खोला जिवो। आशा करूची सरकार 14 तारिख रे रत्न भंडार खोलिबा लागि अनुमति देबे। चाबी काम करू कि न करू ताला खोला जिवो। एथि लागि संपूर्ण एसओपी प्रस्तुत होइछे। से आहुरी मध्य कहिसंती जे 14 तारिख रे चाबी कमिटी को प्रशासन हस्तांतर करिवो। रत्न भंडारर अलंकार स्थानांतर लागि निर्धारित स्थान ठीक करा जाइछे। तापरे गणति मणति करा जिवो। एथि पई गहना गणति पई सरकार मेट्रोलॉजिस्ट ग्रुप और बनिया ग्रुप को नियुक्त देबे। एही समय रे दर्शन रे जेपरि किछि असुविधा हेबो नाही सेति प्रति ध्यान दिया जिवो। एनु जस्टिस विश्वनाथ रथ भक्त मानक सहयोग लोडिछंती। खबर नंबर 5, एलपीजी गैस सिलिंडर को नै सरकारक बड़ घोषणा। तैल एंड मार्केटिंग कंपनी गुड़िक द्वारा कोनोसी प्रकारर ठकेई को रोकिबा पई एलपीजी ग्राहकक ई-केवाईसी कार्य करा जाउछि। इति मध्य रे ग्राहकक पई केंद्र मंत्री हरदीप सिंह पुरी एक बड़ घोषणा करिसंती। केंद्र मंत्री पुरी स्पष्ट करिसंती जे एलपीजी सिलिंडर पई ई-केवाईसी करिवार समय सीमा नाही। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रे से एही उत्तर देइसंती। से कहिसंती जे नकली अकाउंट को हटाइबा एवं व्यावसायिक गैस सिलिंडर नकली बुकिंग बंद करिबा पई तैल मार्केटिंग कंपनी गुड़िक एलपीजी ग्राहकक पई ई-केवाईसी लागू करिसंती। तबे पुरी आहुरी स्पष्ट करिसंती जे 8 मास रु अधिक समय धरी ई-केवाईसी प्रक्रिया चली। आपण ई-केवाईसी करिबा पई वितरक शोरूम सहित जोगाजोग करि परिबे बोली से कहिसंती। खबर नंबर 6, आस्था वोट जितिले हेमंत सोरेन। शपथ नेले 11 मंत्री। झारखंड मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार राज्य विधानसभा रे आस्था वोट जितिसंती। 81 आसन विशिष्ट झारखंड विधानसभा रे हेमंतक झारखंड मुक्ति मोर्चा नेतृत्वाधीन शासक मेंटर 45 विधायक अछंती। समस्त 45 सदस्य आज आस्था वोट समय रे सोरेन को समर्थन करिसंती। आस्था वोट जितिबा परे हेमंत सोरेन आज तांको नुआ मंत्रिमंडल गठन करिसंती। राजभवन रे 11 जन मंत्री शपथ नेइसंती। सेमानंक मध्य रे पूर्वतन मुख्यमंत्री चंपई सोरेन मध्य अछंती। झारखंड मुक्ति मोर्चा रु 6 जन, कांग्रेस रु 4 जन एवं आरजेडी रु जन को मंत्री करा जाइछि। खबर नंबर 7, मुख्यमंत्री को भेटिले भारतीय इस्पात संघ सभापति नवीन जिंदल। राज्य अतिथि भवन रे मुख्यमंत्री मोहन माझी को भेटिचंती जे
जेएसपीएल मुख्य नवीन जिंदल भारतीय इस्पात संघ पक्षरु से सौजन्यमूलक भाव साक्षात करिसंती। विभिन्न प्रसंग रे मुख्यमंत्री को सह से आलोचना करिसंती। एही अवसर रे अनुगुल जिंदल प्लांट विश्वर सर्वबृहत स्टील प्लांट हेबो बोली से कहिसंती। वर्षक मध्य 2 गुणा वृद्धि पाइब इस्पात उत्पादन क्षमता। 2025 सुधा सरिब स्टील प्लांट रो संप्रसारण कार्य। अनुगुल जिल्लारू वार्षिक 12 न्यूटन टन इस्पात उत्पादन कराजिबो। आगको जिंदल प्लांट रो उत्पादन क्षमता 25 न्यूटन टन को वृद्धि करिवार लक्ष्य रखा जाइतिबा कहिसंती जेएसपीएल मुख्य नवीन जिंदल। खबर नंबर 8 ओडिशा रे हेबो अधिक दुग्ध उत्पादन गोपालन पई सरकार देबे प्रोत्साहन राशि। राज्य रे गोपालन वृद्धि पई राज्य सरकारक बड़ योजना आसीबाकू जाउछि। अधिक दुग्ध उत्पादन पई योजना करूछंती राज्य सरकार। चाषी को गोपालन दिगरे प्रोत्साहन राशि वृद्धि सह देशी गाई रखिबा पई मध्य सरकार प्रोत्साहन देउथिबा कहिसंती मत्स्य एवं पशु संपद विकास मंत्री गोकुलानंद मलिक। दुग्ध उत्पादन 2000 टन रु 5000 टन को वृद्धि करिबा पई सरकार प्रयास करूछंती। चाषी को सब्सिडी माध्यम रे 2 रु अधिक गाई जोगाई देबे सरकार। एहा द्वारा महिला एवं युवक माने आत्मनिर्भर और स्वावलंबी होई परिबे। गाई अधिक दुग्ध देबा पई घास चाष बा फीडर उपरे गुरुत्व दिया जाउछि। एति सह ग्रामांचल रे ओम्फेड पार्लर खोलिबा पई सरकार व्यवस्था करूछंती। सही परि प्लास्टिक अंडा एवं अपमिश्रित दुग्ध बिक्री कले कठोर कार्यानुष्ठान निया जिवो बोली कहिसंती विभागीय मंत्री। खबर नंबर 9 बदलिला बीएड एमएड और बीएचएड रो परीक्षा तारीख। राज्य रे थिबा उच्च शिक्षानुष्ठान गुडी करे बीएड एमएड और बीएचएड पाठ्यक्रम पई हेबाकू थिबा नामलेखा प्रवेशिका तारीख रे परिवर्तन करा जायछि। चलित मास 27 और 28 तारीख रे एही परीक्षा हेबो। प्रवेशिका परीक्षा पई चलित मास 22 तारीख रु साम्स वेबसाइट रे एडमिट कार्ड उपलब्ध हेबो। राज्यर 31 टी शिक्षानुष्ठान रे 2750 टी आसन पई 93907 जन छात्र छात्री आवेदन करिसंती। खबर नंबर 10 नुआ उच्चता रे बंद हेले सेंसेक्स और निफ्टी। मंगलवार भारतीय स्टॉक बाजार रे वृद्धि परिलक्षित होईछि। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज रो सूचकांक सेंसेक्स 0.49% बा 391.26 पॉइंट वृद्धि सह 80,351.64 रे बंद होईछि। बाजार बंद हेबा बेलकू सेंसेक्स रो 30 टी स्टॉक मध्यरु 18 टी रे वृद्धि परिलक्षित होईतिबा बेले 12 टी रे ह्रास परिलक्षित होईतिला। सही परि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज रो सूचकांक निफ्टी आज 0.46% बा 112 पॉइंट वृद्धि सह 24,433.20 रे बंद होईछि। बाजार बंद हेबा बेलकू निफ्टी रो 50 टी स्टॉक मध्यरु 32 टी रे वृद्धि परिलक्षित होईतिबा बेले 18 टी रे ह्रास परिलक्षित होईछि।